ब्रेकिंग न्यूज। नमस्कार, देखते रहिए पल पल की ताज़ा अपडेट। आज एक बार फिर कांग्रेस पार्टी को बहुत ही बड़ा झटका लगा। नागौर के पूर्व सांसद ज्योति मिर्धा ने आज बीजेपी ज्वाइन कर ली है। सूत्रों के अनुसार बीजेपी ने नई रणनीति तैयार की और नागौर जिले में एक बार फिर वोट बैंकिंग के लिए बहुत ही बड़ा झटका महसूस हो सकता है। ज्योति मिर्धा ने कई कारण बताए। हाल ही में ज्योति मिर्धा का बीजेपी में ज्वाइन करने के बाद लोकसभा अध्यक्ष सीपी जोशी और भागीरथ चौधरी ने और दुपट्टा पहनाकर व गुलदस्ते के साथ पूर्व सांसद ज्योति मिर्धा का स्वागत किया।